हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। दोस्तों मैं रजनीश कुमार। दोस्तों काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट मिल रही थी एसएसबी हेड कांस्टेबल की वीडियो अपलोड करने के लिए। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं केवल एसएसबी हेड कांस्टेबल के लिए। दोस्तों बैकग्राउंड से अगर फ़ैन की आवाज़ आ रही हो तो प्लीज़ थोड़ा कंप्रोमाइज़ करके चलना, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है। अगर फ़ैन बंद करूँगा तो मेरा यहाँ पे खड़े खड़े तेल निकल जाएगा, तो इसलिए थोड़ा सा कंप्रोमाइज़ करके चलना है, ठीक है। आवाज़ पे फोकस करो, ना कि बैकग्राउंड आवाज़ पर, ठीक है। तो अभी हम बात करने वाले हैं एसएसबी हेड कांस्टेबल के लिए। तो दोस्तों हेड कांस्टेबल में टोटल जो हमारे पास पोस्टें थी वे थी हमारे पास 74। जो हमारी एसएसबी हेड कांस्टेबल के नाम से वैकेंसी आई थी उसमें टोटल 181 पोस्टें थी, बट वह एएसआई एसआई उसमें सभी इंक्लूड थे। बट जो केवल एसएसबी हेड कांस्टेबल के लिए पोस्ट थी वे थी हमारे पास 74, ठीक है। 74 पोस्टें थी। और जब इसका हमारा रिटन एग्ज़ाम क्वालिफाई किया स्टूडेंट्स ने, तो वहाँ पे टोटल कैंडिडेट जो सेलेक्ट हुए हैं, जो टोटल स्टूडेंट सेलेक्ट हुए हैं वो हुए हैं 469 कैंडिडेट, यानी कि 469 स्टूडेंट सेलेक्ट हुए हैं नेक्स्ट प्रोसेस टाइपिंग के लिए। अब ये 469 स्टूडेंट्स कौन से हैं दोस्तों? अकॉर्डिंग टू नोटिफिकेशन उसके अनुसार क्या था कि आपके जो फर्स्ट एंड सेकंड पेपर हुआ था उसमें अगर आप जनरल एंड ओबीसी से आते हो, जनरल एंड ओबीसी से आते हो, अगर आपके दोनों पेपर में 50% प्लस 50% से अबव नंबर थे, तब आप नेक्स्ट प्रोसेस यानी कि टाइपिंग के लिए सेलेक्ट होने थे। एंड अगर आप एससी एंड एसटी से आते हैं तो आपके मिनिमम 45 प्लस 45 नंबर होने चाहिए थे, तब आप नेक्स्ट प्रोसेस टाइपिंग के लिए सेलेक्ट होने वाले थे, ठीक है। तो अभी जो हमारे 469 स्टूडेंट्स हैं वह यही हैं जिनके 50% प्लस हैं एंड 45 प्लस मार्क्स लेके आए हैं। काफ़ी स्टूडेंट्स के यह डाउट थे कि सर मेरा फर्स्ट पेपर में जब हमने आंसर की चेक की तो मेरा अच्छा स्कोर हो रहा था, बट मेरा लिस्ट में नाम नहीं आया। तो दोस्त वहाँ पे क्या प्रॉब्लम आई है आपके सेकंड पेपर की, कि आपका सेकंड पेपर क्वालिफाई नहीं हुआ है, ठीक है। इस वजह से आपका लिस्ट में नाम नहीं आया है। अब काफ़ी डाउट्स यह भी थे क्या इसकी दूसरी कोई लिस्ट आएगी या नहीं आएगी। तो दोस्तों वो कोई कंफर्म नहीं है उसकी लिस्ट आएगी या नहीं आएगी। 1% चांस है जहाँ पे आपकी लिस्ट आ सकती है, बाकी 99% आपकी लिस्ट नहीं आएगी सेकंड। अभी ये स्टूडेंट्स पहुँचने वाले हैं टाइपिंग प्रोसेस के लिए। अब थोड़ा टाइपिंग के लिए हम बात करें। टाइपिंग के लिए दोस्तों आपको भी पता है कि हमारे पास चॉइस है, आप उसे हिंदी में भी कर सकते हैं एंड इंग्लिश में भी। हिंदी एंड इंग्लिश दोनों के लिए आपके पास चॉइस है, और दोनों के लिए स्पीड अलग अलग दी गई है। टाइपिंग के लिए हिंदी में अगर आप टाइपिंग करते हैं तो आपको 30 WPM की स्पीड चाहिए होगी, एंड अगर आप इंग्लिश में करते हो तो आपकी 35 WPM की स्पीड होनी चाहिए। आई थिंक मेरे अनुसार अगर आप इंग्लिश में टाइपिंग करें तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। वैसे तो कीबोर्ड पे हाथ सेट करने की बात है कि किसी का इंग्लिश में ज़्यादा अच्छा चलता है, किसी का हिंदी में ज़्यादा अच्छा चलता है, तो कोई बड़ी बात नहीं होगी टाइपिंग टेस्ट निकालने के लिए। तो आई थिंक अभी काफ़ी समय भी है आपके पास। जो स्टूडेंट्स सेलेक्ट हो चुके हैं 469, जिसमें गर्ल एंड बॉयज़ दोनों हैं, इसमें इंक्लूड हैं, ठीक है। तो 469 जो हमारे टाइपिंग टेस्ट में बैठने वाले हैं, अभी उनके पास समथिंग 2 मंथ का टाइम है। आप बहुत अच्छे से अपनी तैयारी कर सकते हैं। काफ़ी स्टूडेंट्स के डाउट्स भी थे, काफ़ी के कॉल्स भी आए, काफ़ी के व्हाट्सएप मैसेजेस भी आए कि हमारी स्पीड यहाँ तक पहुँच रही है। तो दोस्त मैं चाहूँगा कि अगर आपकी अभी नॉर्मली स्पीड जो आप घर पे निकाल रहे हैं अगर वह यह और यह निकल रही है, तो कम से कम इसमें 10 प्लस ऐड करके आप अपनी स्पीड लेके चलोगे तो बहुत ज़्यादा बेटर रहेगा। क्योंकि वहाँ पे जब आप टाइपिंग टेस्ट में बैठते हो तो वहाँ पे नर्वस हो जाते हो, एक प्रेशर होता है दिमाग पर, तो वह नहीं निकाल पाते। तो अभी आप थोड़ा ज़्यादा लेके चलोगे स्पीड, तो वहाँ पे अगर आप प्रेशर में भी रहोगे थोड़ा, तो आप मैनेज कर सकते हो, आप तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी।
ठीक है, क्योंकि देखो यहाँ पे 469 हमारे स्टूडेंट्स हैं और केवल सीट हैं 74, तो कैसे मैनेज होगा दोस्त। अरे अभी क्या है कि इसके बाद आपकी मेरिट लगने वाली है, मेरिट अभी नहीं लगी है कि यह केवल स्टूडेंट्स वही थे जो नोटिफिकेशन के अनुसार आप पासिंग मार्क्स से ऊपर थे, यह वही स्टूडेंट्स हैं। ठीक है, अभी मेरिट लिस्ट लगेगी टाइपिंग के बाद, तो अभी आपके पास समय है अपनी टाइपिंग को बेहतर करने के लिए आप थोड़ा उसे इम्प्रूव करें। एंड हाँ, अभी समय कितना और होगा आपके पास, समथिंग अभी 2 मंथ का आपके पास समय है, यानी कि अभी चल रहा है जून, जुलाई एंड अगस्त तक आपका क्या होने वाला है, टाइपिंग टेस्ट होने वाला है। तो काफ़ी समय है अभी। टाइपिंग स्पीड इतना पहुंचाने के लिए मुश्किल से 1 से 1.5 मंथ लगता है, जितना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी। ठीक है, तो आई थिंक अगर आप तैयारी कर रहे हैं, बहुत अच्छे से कर भी रहे होंगे, क्योंकि जब से आपका रिजल्ट आउट हो चुका है तब उसके बाद तो आप अच्छे से तैयारी कर ही रहे होंगे, तो थोड़ा हाँ मेहनत कर लो, क्योंकि ज़्यादा दूर नहीं है आप हेड कांस्टेबल आपसे, क्योंकि आपने फिज़िकल क्वालिफाई कर ही लिया है, एग्ज़ाम क्वालिफाई कर ही लिया है, टाइपिंग बचा हुआ है जो बड़ा इतना बड़ा कोई सीन नहीं है, एंड बचा मेडिकल, उसमें तो आप फिट हो ही, तो इतना बड़ा कोई इशू नहीं है, यह ज़्यादा दूर नहीं है आपसे क्या ये हेड कांस्टेबल, तो पास में ही है, थोड़ा सा मेहनत करो एंड बस। एंड अगर आप भी आपके और भी कोई डाउट्स हैं, आप भी और कुछ आपके मन में कुछ धारणाएं बनी हुई है, तो कमेंट बॉक्स में जाके आप कमेंट कर सकते हैं। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अपने आपके कुछ डाउट्स को लेकर। एंड फिलहाल इस वीडियो के लिए इतना ही। इस वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे कि नेक्स्ट वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको मिल सके। और अगर आप पार्ट टाइम कुछ इनकम करना चाहते हैं, अर्निंग करना चाहते हैं, तो लास्ट मैंने 2 से 3 वीडियो अपने पार्ट टाइम बिजनेस के बारे में मैंने वीडियोस अपलोड किए हैं, आप वहां से देख कर उन्हें आप कांटेक्ट कर सकते हो, तो आपके लिए बेस्ट रहने वाला है। तो आज की वीडियो के लिए फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।